अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल है। उम्मीद है कि आप अल्लाह के फजल से ठीक ठाक होंगे। तो आज हमारे यहाँ मोबाइल में एक प्रॉब्लम आ रहा है, तो आप उस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। ये स्क्रीन ओवरले डेडिकेट। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि जिन लोगों ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, हमारा सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बने बेल आइकॉन पर क्लिक कर दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो इसके लिए हमें करना क्या, आगे अपने प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है। इंस्टॉल बटन अनलॉकर, आपने सर्च बार में ये टाइप कर देना है। यहाँ पे आपने टाइप करना है INSTALL इंस्टॉल बटन और अनलॉकर। ये इसे इंस्टॉल करने के बाद मैंने पहले इंस्टॉल किया है और मैं इसे ओपन करूँगा। ओपन करने के बाद इंस्टॉल बटन अनलॉकर इसे ओके करके खोल लेना है इसे। इसके बाद नीचे आ जाना है। इंस्टॉल बटन अनलॉकर ऑन हो गया हमारा। ये प्ले स्टोर ओपन, इसे ओपन कर देना है। स्क्रीन ओवरले इसे हमने ओपन करें। परमिशन ड्राइव ओवर अदर आप
तो अब चलते हैं अपने होम बटन की तरफ। तो सेटअप में जाते हैं, एक्सेसिबिलिटी में जाते हैं, तो इंस्टॉल बटन अपना ऑन हो गया। हाँ, अब हमने दोबारा वो एप्लीकेशन खोलनी है। ये देखो जो ओवरले बैटरी ऑपरेटिव मैनेजर का ऑप्शन आ रहा था वो यहाँ से अब हो गया और हमारी एप्लीकेशन ऑन होगी। थैंक यू फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।